वैसे सच बताना, कावासाकी निंजा ZX-10R आपको मार्वल के हल्क जैसी नहीं लगती? आओ आज देखते हैं कि क्या होता अगर हमारी प्यारी प्यारी सी बाइक सुपर हीरोज होती। सबसे पहले डुकाटी पेनिगाले V4 लाल है, फुर्तीली भी है और फिगर भी एकदम फिट एंड फाइन। तो बताओ कौन हो सकता है ऐसा सुपर हीरो? ऑफ कोर्स स्पाइडरमैन। इस रोल में फिट है एकदम। नेक्स्ट है अपनी यामाहा की MT-15 वर्जन 2। अरे इसका मुझे बताने की जरूरत है क्या? ऑफ कोर्स ये तो ब्लैक पैंथर है यार। तो अभी लास्ट में हमारे पास है मार्वल यूनिवर्स की सबसे ब्यूटीफुल एंड हॉट लेडी ब्लैक विडो। इसका रोल तो सिर्फ यही कर सकती है ना यार।